तो आज हम करने वाले हैं बोट BASSHEADS 152 वेरिएंट की अनबॉक्सिंग। तो चलिए देखते हैं क्या है इसमें। तो इसके राइट साइड में जाता है बोट का ब्रांडिंग, लेफ्ट साइड में भी बोट की ब्रांडिंग, और नीचे मिल जाता है इसका कलर और इन ईयर ईयरफोन और सॉफ्ट एक्स्ट्रा ईयरबड्स। तो इसमें एक छोटी सी विंडो मिल जाती है जिससे आप देख सकते हैं इसे। ये सुपर एक्स्ट्रा बेस है, इसमें इनलाइन माइक्रोफोन, ब्रेडेड टैंगल फ्री केबल और बाकी की इन्फॉर्मेशन आप पढ़ सकते हैं। चलिए इसे अनबॉक्स कर लेता हूँ मैं। ये मैंने डब्बा खोला और निकाल लेते हैं अपने बोट के ईयरफोन्स को। तो हमें मिल जाते हैं बोट के ईयरफोन ऑब्वियसली। ऐसे रख लेते हैं अपन अपने बाजू में। और ये एक्स्ट्रा ईयरबड्स, टू लार्ज टू स्मॉल, इसे भी बाजू में रख लेते हैं। बोट का 1 ईयर वारंटी कार्ड, और कुछ एक्स्ट्रा डिवाइसेस की इमेजेस जैसे कि आप देख सकते हैं। USB केबल्स एंड चार्जर्स, और पीछे से बैक साइड में भी दिया है ब्लूटूथ स्पीकर। तो अब अपने ईयरफोन को निकाल लेते हैं। तो जल्दी से मैं इसे खोल लेता हूँ यहाँ से। तो अब मैंने इसे खोल लिया है। अब चलिए इसका लुक देख लेते हैं। तो इसमें बोट की ब्रांडिंग मिल जाती है अपन को मेटल की ईयरफोन्स के ऊपर, और यहाँ पर ब्रेडेड केबल नहीं मिलता है हमें। ये थोड़ा वियर्ड सा लगता है। यहाँ पे ब्लैक माइक्रोफोन इधर पे प्लास्टिक का, और यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं ब्रेडेड केबल है, एल शेप 3.5 mm जैक, गोल्ड प्लेटेड। अब आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं बोट BASSHEADS 152 से। काफ़ी डिसेंट सी क्वालिटी है। ईयरफोन की भी क्वालिटी अच्छी है, बस क्लैरिटी थोड़ी कम है। बेस अच्छा है, बाकी तो मेरा पर्सनल यूज़ है, वो आप पे डिपेंड करता है आपको कैसे चाहिए।